हेलो गाइस, जय जगन्नाथ। आपण मानक चाउमिन सहित किसी साइड आइटम्स दरकार कि देन आम पाखे पनीर पकोड़ा, वेज चॉप, आलू चॉप, कोबी पकोड़ा, कैबेज पकोड़ा, ओनियन पकोड़ा, सोयाबीन पकोड़ा अवेलेबल अच्छी विथ और विदाउट ओनियन गार्लिक रे नीलाचल नारी रसोई रे श्री जगन्नाथ धाम रे सका 8 रु राति 2टा जाए आपण मैंने भी ऑर्डर करें आमठू। प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब फॉलो। थैंक यू। जय जगन्नाथ।